हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल टीन ब्लॉग। मैं हूं संध्या और मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज का भी चैलेंज जो है वो स्नीजिंग चैलेंज है, क्योंकि आप लोगों की बहुत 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 सारी रिक्वेस्ट आ रही है और मुझे अच्छा भी लग रहा है। आप लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं इतने सारे, सो थैंक यू सो मच मेरे से बात करने के लिए, मुझे कमेंट करने के लिए, मेरे वीडियोज़ को लाइक करने के लिए और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए भी। आज का जो चैलेंज है वो स्नीजिंग चैलेंज होगा, बट स्नीजिंग पाउडर का इस्तेमाल नहीं होगा, रियल स्नीज होगा, वो भी मैच स्टिक तो नहीं है, ये अगरबत्ती जो होती है ना उसकी स्टिक है। तो मैं ट्राई करूँगी इस स्टिक से आज का चैलेंज स्नीजिंग का। तो देखते हैं कि क्या मुझे इससे स्नीज आती है या फिर नहीं आती है। तो वीडियो को पूरा देखना, वीडियो को लाइक भी कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और शेयर भी कर देना, ताकि और लोग भी ये वीडियो को एंजॉय कर सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फ़ैन वगैरह मैंने सब बंद कर दिया है, क्योंकि मैं वॉइस ओवर भी एक साथ में कर रही हूँ तो मुझे गर्मी भी लग रही है, इसे मैंने चालू किया बट अभी तक वो ठंडा नहीं हुआ है। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। दरवाजा वगैरह सब बंद कर दिया ताकि मुझे कोई डिस्टर्ब ना करे। लेट्स गेट स्टार्टेड। आज मैं वैसे ठीक हूँ, मेरी सर्दी जो है वो चली गई है और मेरी तबीयत भी ठीक है, इसलिए मैं खुशी खुशी आई हूँ वीडियो बनाने के लिए। 3 दिन में काफ़ी ज़्यादा परेशान थी, बट अभी आप मेरे को देख सकते हो। चलिए स्टार्ट करते हैं। आप लोगों को क्या लगता है, छींक आएगी इससे कि नहीं आएगी? मुझे तो ये पहले रुला रही है। स्टार्ट करते हैं। मुझे कुछ नहीं हो रहा है, मैं फिर से स्टार्ट करूँगी इस पर। पता नहीं क्या प्रॉब्लम है। छिपने पाउडर के अलावा इसको ओ, शायद आएगी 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 आएगी। होप सो आए, होप सो आए। नहीं आ रही है। स्टार्ट करते वापस से ऊपर। इस वाले नाक में है ना जो, वो मुझे थोड़ा सा ऐसा मतलब ऐसा लग रहा है कि हाँ आएगा, बट शायद ही आएगा। आजा आजा। नहीं आ रही है, नाक ही ऐसा शायद। नहीं आ रही है। नहीं आ रही। अरे यार, आजा। मैच स्टिक का कुछ असर नहीं हो रहा है मेरे नाकों में, क्या करें इसका बताओ। मैच स्टिक का चैलेंज करो, चैलेंज करो, चैलेंज कर लिया, हो ही तो नहीं रहा है कुछ। हो जा। नहीं हो रहे। मैं चीनी पाउडर के अलावा कुछ असर नहीं करता, कोई सर्दी नहीं आती इससे। इसको डाल दो, घास डाल दो, कुछ भी ये करो, नहीं होगा तो नहीं होगा। चलिए एक बार वापस से ट्राई करती हूँ।
तो एट लास्ट मुझे छींकने पाउडर का इस्तेमाल करना ही पड़ेगा, वरना ये कुछ काम का नहीं है। सो 2 मिनट रुको, मैं लेकर आती हूँ। वीडियो को मैं पॉज नहीं करूँगी, रुकाऊँगी नहीं, कुछ भी नहीं, मैं लेकर आती हूँ। अरे यार, मैंने सब क्या गिरा के रखा है ऊपर अपने। इसलिए मैं लेकर आती हूँ, 2 मिनट। सो मैंने मेरा छींकने पाउडर जो है वो ले लिया है, इसका इस्तेमाल करेंगे और उसके बाद मैं इसको भी यूज़ करूँगी। सो लेट्स सी क्या होता है। धीरे धीरे मुझे इसकी आदत होती जा रही है। यार ज़्यादा नहीं लिया, सब बाहर गिर गया नाक में। फिर से लूँगी, मर जाऊंगी इतने में तो। चंदा इतना नहीं लेना है, इतना सारा लूँगी। अब एकदम इरिटेटिंग वाला करते हैं, क्योंकि छींकने पाउडर भी है और ये स्टिक भी है। तो चलिए, बिना डाले छींका रही है। पर इसमें मजा बहुत आ रहा है, गुदगुदी काफी ज्यादा हो रही है। मुझे ज्यादा छींकना इस नाक से आती है, इस साइड से नहीं आती है। ये नाक लगता है सिर्फ छींकने के लिए बनी गई है, ये साइड की। इसको लेना देना नहीं है। कितना परेशान कर रही है। अगर मेरे वीडियोस लॉन्ग बनती है, आप लोग व्यूज़ दे रहे हो, उसमें व्यूज़ अच्छे खासे मिल रहे हैं, मेरा वॉच टाइम अगर बढ़ रहा है और मेरे 4000 जो है वॉच टाइम वो पूरा होगा अगर आप लोगों की वजह से, आप लोगों की मदद से, तो डेफिनेटली मैं ट्राई करूँगी ये वाले सारे वीडियोज़ रोज़ पोस्ट करने के लिए। कभी अपने पेरेंट्स के साथ, कभी फ्रेंड्स के साथ, कभी ऑफिस में, और कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें ताकि आप लोग भी इंजॉयमेंट कर सको। अभी तो मैं अकेले रहती हूँ, लाइक वीडियोज़ में अकेले रहती हूँ, तो अकेले ही पोस्ट करती हूँ। बाद में जैसे जैसे मेरा वीडियो रीच करेगा ऊपर, मैं धीरे धीरे सारी चीज़ें चेंज कर दूँगी। तो ये आप लोगों के ऊपर है, आप लोगों की मदद की मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो वीडियो को शेयर भी करते रहना। और अभी थोड़े टाइम में मैं लाइव भी आने वाली हूँ, तो कोई बातें नहीं करता है, वहाँ पे कोई रहता ही नहीं है। नहीं आ रही है, अब नहीं आ रही है चीख, थक गई। बस चीख को इतना ही आना था, उसने आधी तबीयत। एक्चुअली पता है आप लोगों को कि मैंने जो ये 2 दिन स्नीजिंग चैलेंज वीडियो जो किया है ना, उसकी वजह से मेरी तबीयत भी ठीक हो गई है, क्योंकि इसकी वजह से जो बोलते हैं ना कि छींक जो अंदर अंदर आपको तड़पाती है एकदम से, जैसे बॉयफ्रेंड छोड़ के चला जाता है फिर हम तड़पते हैं, तो ऐसे ही स्नीज जो हमारी रुकी हुई रहती है ना, वो हमें तड़पाती रहती है। तो जो छींकनी है, मेरा नया बॉयफ्रेंड, ये इसी ने मेरी सबसे ज़्यादा मदद की है मेरी तबीयत ठीक होने के लिए। आपको अगर ये चाहिए, इसका ना टैग था वो निकल गया, पहले का था इसके लिए। तो मेडिकल में आप कभी भी जाओगे, कहीं पे भी आप रहते हो, वहाँ पे मेडिकल है, वहाँ पे अपना छींकने पाउडर करके पूछना, वो आपको ये वाला दे देगा। और ये ज़्यादा महंगा नहीं मिलता है, ये आपको मिलेगा अराउंड 30-35, मतलब 50 रुपये के अंदर अंदर आ जाता है, 50 के अंदर आएगा आपको ये। तो आप परचेज़ कर लो। और अगर आपको जुकाम हो जाता है, सर्दी हो जाता है, तो इसका इस्तेमाल करो, ज़्यादा मत करना, थोड़ा थोड़ा। जब ज़्यादा इरिटेशन हो जा रही है आपको, तब आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो, ये काफ़ी यूज़फुल है। और मेरे लिए तो मैंने आपको बता दिया कि मेरा ये छोटा सा बॉयफ्रेंड बन गया क्योंकि इसको मैंने 2 दिन से इस्तेमाल किया और इसी ने मेरी सर्दी सब ठीक कर दी है, इरिटेशन फ्री हो गई हूँ इसी से। तो चलिए, आप लोगों से मैं अब मिलूँगी कल, ओके।
तब तक के लिए बाय बाय, सी यू एंड गुड नाइट। मिलती हूँ आपको कल मैं, बाय बाय।